खांसी छुपा रहे थे? आप समर कैंप जाने नहीं देते ना, इसलिए। कफ सिरप, नींद आएगी। ये डाबर हनी टस है, काम करेगा। ऐसे क्लिनिकली प्रूवन है। खांसी से दे जल्द आराम। डाबर हनी टस में हनी के साथ है बनफशा, मुलेठी, तुलसी जैसे कई पावरफुल हर्ब्स जिन पर है हर माँ को भरोसा। करे जल्द असर बिन सुलाए। खांसी गई ना? बस भी तो गई ना। बाय। बाय। डाबर हनी टस, फास्ट रिलीफ, क्लिनिकली प्रूवन।